जुकरबर्ग ने यह बात कही कि एप्पल के फाउंडर स्टीव जॉब ने उससे कहा था कि अगर जिंदगी में कभी तुम बुरी तरीके से हताश हो जाओ और तुम्हें लगे तुम्हारा कॉन्फिडेंस खत्म हो रहा है तो ऐसा करना, जाना भारत में नैनीताल जिले में एक नीम करोड़ी बाबा का कैंची आश्रम है, वहां पे जाना और वहां जाकर तुम्हें नई ऊर्जा प्राप्त होगी। और मार्क जुकरबर्ग ने भारत यात्रा के दौरान इस बात का उल्लेख किया कि मैं कैंची आश्रम आया, और उसने कहा पहले मैं आकर तुरंत जाने वाला था, मौसम खराब हो गया क्योंकि वो पहाड़ी क्षेत्र है, इस कारण मुझे रुकना पड़ा। कहा 2 दिन रहने के बाद मुझे अलग प्रकार की ऊर्जा प्राप्त हुई।